नमस्कार, मैं डॉक्टर जयंत कुमार, एमडी फिजिशियन। आज हम लोग खांसी के बारे में बात करेंगे, जो सर्दियों के दिनों में बहुत कॉमन है। सर्दियों के दिनों में खांसी बेसिकली दो तरह का होता है, एक तो ड्राई कफ और दूसरा वेट कफ। ड्राई कफ जो सूखी खांसी होती है बेसिकली, वो वायरल डिजीज़ के कारण हो सकते हैं या फिर एलर्जिक कंडीशन में भी अक्सर सूखी खांसी होती है। वेट कफ जिसमें बलगम आता है, वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन, ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी में भी पाया जाता है। अगर खांसी 2-3 दिन में ठीक नहीं हो रहा है तो ये निमोनिया या बैक्टीरियल डिजीज़ हो सकते हैं। और खांसी अगर बहुत लंबा है, महीने भर के ऊपर जा रहा है, बुखार भी साथ साथ में है, तो ये ट्यूबरकुलोसिस भी हो सकता है। सही वक्त में बीमारी का डायग्नोसिस होना और इलाज होना आपके लंबे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपको इस तरह का खांसी रहता है तो जल्द से जल्द डॉक्टर की परामर्श लें और सही उपचार कराएं। सही उपचार के लिए जेके हेल्थ केयर से कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।